Of you. Today we have a very interesting topic, that is how to be smart in conversations. Right, students? Yes. So before I start my topic, I want all of you to tell me what are the benefits to be a smart conversationalist. What benefits we can get to be a good conversationalist in front of others? Shefali, would you like to tell me one benefit of to be a good conversationalist? Sir, we can attract anybody, crack any interview, okay. Impress everyone. Okay, that's nice. Next, please. We can achieve a success. Okay, that's nice. Any benefit? One benefit? Rimbi? Sir, किसी को भी मतलब अपनी personality बताने के लिए कि हम कितनी अच्छी English बोल सकते हैं या किसी भी field में अच्छा best होने के लिए. Very good. Next, please, madam. Be confident. Very good. Next, please. We can achieve Next. We can achieve success. Next, please. We can develop a business. We okay. can attract a person. That's nice. Next, please. किसी सामने वाले person मतलब interest आए अपनी बात अपने साथ बात करने में. Next, please. Okay. Next, please. We can achieve success. Next, please. हम किसी को show कर सकते हैं कि हम कितने अच्छे हैं या फिर हम Okay. Next, please. We can improve. Okay. We can crack an interview. Okay. It shows the personality, the person, background. Next. To get success. Okay. Students, today we start our conversation with a very, very dynamic topic. And this topic is related to your smart conversationalist. And I have break this point. I have break smart separately and conversationalist separately. You can look up here. So first, we will discuss on the smartness. हम सब किसके ऊपर discuss करेंगे? Smartness. But before that, I want all of you to have your notebooks, have your pen and copies, so that when whatever I will say, you just jot down, it will be very fruitful to you, will be very, very beneficial to you. Okay? So try to write, make notes, it will be benefit to you. Shall we start our class? Yes. Okay. First, we'll talk on smartness. As so many smart faces are sitting here, but I want to share you one smart story. So my first smart story is based on a story which you already know very well. How many of you have heard the story of Thirsty Crow? Very good. In your childhood, you must have heard? Yes, sir. Very good. And the story was what? The crow was thirsty? Yes, agree? Yes. And what happened? He found a pot and the water level was very low. Yes. Then what he did? He threw stones. Right? But now, at present situation, present scenario, this crow will not put stone in that. Because this crow is very hygienic person. It knows very well that if I will place stones, what will happen? Germs will come. I will get diseased. He will search or it will search a straw. And then it will place a straw in the pot and it will drink water. Right? This is smartness. You must have heard the story of cab seller. Once a cab seller was going, suddenly monkey comes and snatched his complete bag where cabs were there and they distributed and jump upon the tree. And what happened? Now they all were wearing caps. Now this cab seller thought that if I will do the same thing what I did previously, what he did, do you know? But he threw the cap of his own so that all will throw the cap. What he did? He threw his cap in such a manner and he waited that all monkey will also throw. But this didn't happen. Aisa nahi hua. What happened? One small monkey came suddenly and take that cap and said, thank you sir, main reh gaya tha. Thank you very much. And he took that cap. So nowadays smartness is increasing day by day. It's not a smartness limited to us only. It's just professional and personal life also. There was a pity party going on and I have discussed this story many times. And suddenly what happened, one lady thought, why shouldn't we try to search our weaknesses? Then another lady said, oh, it's very hard. How can we search our weaknesses? Another lady said, yeah, it's very easy. Then how it is possible? One lady said, we can ask our weaknesses from the person who is staying with us for 24 hours. Why shouldn't we ask from that person? Another lady said, okay, then let us do one homework. We all will get dispersed at homes and we'll go our home and ask our husbands that please tell us 10 weaknesses, we'll come here, we'll resolve them and we will become more intelligent, we'll become more
dynamic, more prudent. Then they said, okay, no problem. Then they dispersed for their homes. What happened? One of the lady, her husband was a highly professional man. What he did, when he got this news that my wife is asking me something, please, meri 10 weaknesses bataiye, he shocked. Right? Aaj agar Ripley madam apne husband ko bol de achanak ki please meri 10 weaknesses batao, to wo shock ho jayenge na, are aaj meri wife ko kya ho gaya yaar, ye meri roz kamiyan batati thi aur aaj ye to meri mere se kaafi kamiyan mang rahi. Right? It happens. So same thing happened, that husband first gets shocked, but after getting shocked, he made his mind and he thought in a smart manner. What he thought, that my wife is asking something, I should not tell her directly. He told his wife that, my dear wife, I will write it for you tomorrow. You just wait for a day, I will write it for you. Then wife got very happy. Okay, tomorrow morning I'll get. And the schedule of the home was such that wife, this husband gets up little early, and because he is supposed to catch a train, and wife wakes up almost at 7 o'clock and do all the household works. This schedule was there. When the wife wakes up the next day, she found there is a letter, and in the letter there were 10 points. She got very happy, and there were 10 roses beside that. She again got very happy, and in the letter it was written, my dear wife, you asked me 10 weaknesses, right? But since when I thought of, you don't have a single one. Tumme to a bhi weakness nahi hai. You are a perfect lady of my life. So how can I search a weakness for you? You are a perfect lady. So instead of your weaknesses, I am giving you 10 roses. Main kya de rahi hu aapko? 10 roses. And she got, this wife got very happy. She found, really are my husband likes me this much. In the evening, who would be waiting for the husband with tears in her eyes? Definitely for the wife. And she embraced him, loved him, and said, really my husband, really I don't have any weakness. Husband said, yes, yes, you don't have a single weakness. Tumme ek bhi kamjori nahi hai. This wife, husband said, my dear wife, kami to tumme nahi hai. But one thing I want to share it with you. Husband said, okay. Wife said, okay, please tell what you want to share. Husband said, my dear wife, whenever you are a well-educated lady, and I have to go to office, but our kids are bound to go to tuition since you are educated, and we are spending almost 500 rupees per month on this activity. Wife said, you really, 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 yaar, I am educated lady, I forgot this. So why shouldn't I teach my kids my own and save this 500 rupees and we'll have savings. Husband said, this only I want to share with you, that you don't have a single weakness. You are a perfect lady, and if you will do so, so we will save 500 rupees per month. I said, no problem. Another husband said, yeah, one thing was, so I want to share it with you. Husband said, theek hai bhai. Wife said, okay, ye bhi bata do. So husband said, when I wake up in the early in the morning, now, what happened? I have to make my tea myself. So I want, wife said, oh, got it. Whenever you wake up, I promise you, you will get a tea from my side. Are you satisfied? Husband said, yes, sir. I already told you, you don't have a single weakness. तो मैं एक भी कमजोरी है ही नहीं. Wife said, okay, now husband, do you feel that I am perfect? Husband said, yes, you are totally perfect, lady. Only one thing I want to share it with you. Wife said, yes, please, I am ready to accept. He said, yeah, you are spending little more amount, like 2,500 rupees per month in kitty parties. Wife said, okay. I promise you, from today onwards, every month, I will spend only 800 rupees per month on kitty parties. Husband said, that already I told you, that you don't have a single weakness. And see indirectly how many weaknesses he resolved? Three. But indirectly. Now what happened? What is the difference? When the other ladies, whose husband were not highly professional, when they reached their homes, jo hum jaise the, aam the, what they did, when the wives came their homes, reached their home, they asked, please, मेरी 10 वीकनेसेस बताइए. हस्बैंड बोले, भगवान 10 क्या पूछती है, 100 पूछ, फिर शुरू करूं. एंड इन दिस मैनर नॉट अ सिंगल वीकनेस गॉट रिजॉल्व. सो दिस इज स्मार्टनेस. गॉट इट स्ट्रेट? सो व्हाई वी आर एंटरिंग इन सच अ मोड, सो दैट आवर लेक्चर विल बी मोर इंटरेस्टिंग एंड वी विल लर्न सो मेनी डेप्थ्स ऑफ इंग्लिश ऑल्सो टूडे. बट बिफोर दैट आई वॉन्ट टू मेक यू फेमिलियर विद मी, सो दैट यू विल बी वेरी कंफर्टेबल इन लर्निंग इंग्लिश एंड लर्निंग कम्युनिकेशन. ओके स्टूडेंट्स, come up with our point. We have a story of Albert Einstein.
Albert Einstein says, I have no special talents, I am only passionately curious. See students, we all know that Albert Einstein was a very dynamic person. He has used his brain a lot. Hum sabko malum hai baat? Yes, sir. Really? Yes, sir. Okay. He was a very jovial person also. You know very well. आपने से किसको मालूम है कि वो बहुत ही जोवियल पर्सन भी था, मतलब इतना इंटेलिजेंट होने के बावजूद वो हमेशा क्या रहता था, खुश रहता था. कैसे रहता था? Once what happened, he has to deliver a lecture in another country and he was with his driver and he said his driver, यार I am very tired. तो ड्राइवर कहता क्या करे सर, कहता ऐसा कर तुम आइंस्टीन बन जा, मैं ड्राइवर और अपने ना एडजस्ट कर लेते हैं, they haven't, people haven't seen us, तो why shouldn't we replace. ड्राइवर was 20 years with Einstein only. So definitely when somebody is with us for 20 years, what will happen? He knows each and everything. And the seminars are almost same. He must have heard so many seminars. So he said, yeah, will you give seminar for me? Driver said, okay sir, whatever the seminar, I know your lines, I will speak and people will get impressed. He said, okay, yeah. So I will become driver, I will take rest. And what you do, you become Einstein. And in the separate places when they reach, because that time there was no WhatsApp and Facebook, no snaps at all, but Einstein aa raha hai bas, theek hai. So what happened when they reach, to ab jo driver hai piche wo kaun tha asli mein? Einstein. Aur jo Einstein bana hua tha wo kaun tha? Driver. When this Einstein came out, all the people came out. Oh ho, Einstein, Einstein, Einstein. Aur usse mala banayi. Ab jo garlands usse banayi gayi hai, wo kisko banayi gayi hai? Driver ko. Driver knows very well, kyunki driver 20 years se ये प्रोफेशन में था ही, एंड ही वॉज विद आइंस्टीन, ही नो ईच एंड एवरी वॉइस ऑफ दिस आइंस्टीन, ही नोज कि आइंस्टीन अपने सेमिनार्स में क्या बोलता है. एंड व्हेन ऑन द स्टेज द लेक्चर वॉज ऑफ 2.5 hours, ढाई घंटे लेक्चर चला. वॉट आइंस्टीन डिड, ही वॉज अ ड्राइवर, सो वॉट ही डिड, ही प्लेस बिसाइड दिस ड्राइवर एंड ही जस्ट रिलैक्सड एंड ही टूक अ नैप फॉर लॉन्ग. एंड दिस ड्राइवर हु हैज बिकम आइंस्टीन, ही डिलीवर्ड डायनेमिक लेक्चर, उसने लेक्चर बहुत अच्छा दिया. But the problem arises at last. मतलब हम जो भी कितना मर्जी रहे मगर प्रॉब्लम तो फिर भी लाइफ में आती आती है. अब वो प्रॉब्लम क्या है ये सुनिए. द प्रॉब्लम वॉज वेरी फनी. वन पर्सन फ्रॉम द ऑडियंस आस्क वेरी हार्ड क्वेश्चन, वेरी हार्ड, दैट ड्राइवर नो वेरी वेल आई कांट आंसर, नो वेरी वेल. दिस क्वेश्चन वॉज आस्क्ड एंड नाउ आस्क्ड फ्रॉम ड्राइवर, ड्राइवर वॉज नो, बट ड्राइवर्स विट वॉज सो बैड गुड that he spoke in such a manner that to solve all the problems. How? When that audience asks one question, do you know that hard question, how he took it? He said, this driver said, oh, this is a very silly question. Even my driver can answer. Would you like to drive? And he is definitely giving answer. And that driver came, who was actually Einstein. He delivered that lecture in a best manner. And everybody said that such a hard question, if his driver is giving, then what best answer this person is giving. Got it? Yes. This is smartness. So once we know that what is the meaning of exact smartness, we will become a good conversationist also. So learning from the new points, I want to tell you one thing, students. If you really want to be a good conversationist, intelligent conversationist, do one thing. Never ever compare yourself from others. From the born child, we started programming kids like you are compared every time. Even I scold those parents, those who are every time nagging their kids that yes, yes, your neighbor has done this. See, Monu ne ye kar liya, Sonu ne ye kar liya, tu dekh nithalle, abhi tak 10th mein aaya, tumne kuch nahi kiya. People always compare. Never ever compare your kids at all. And don't compare yourself also from others. This is also bad. But we are programmed in such a manner कि हम ज्यादा किसकी सुनते हैं, मन की, माइंड की. हम ब्रेन की कम सुनते हैं, कभी नोटिस करना, ब्रेन मन की हम ज्यादा सुने और मन प्रॉब्लम क्रिएट करता है. मतलब जो डिजायर्स है ना, दे क्रिएट प्रॉब्लम्स. हाउ, शुड आई गिव यू एन एग्जांपल? वन अमंग यू इज वॉशिंग अ कार, कार धो रहे हैं, सडनली यू सॉ योर नेबर्स कार. अरे यार मेरे नेबर की कार तो बहुत बड़ी है, वाओ दिस कार इज वेरी बिग, सो आई शुड हैव दिस कार. एंड व्हाट डू यू do this struggle, that struggle, and you did, you said, yeah, okay, chalo, EMI to aayegi, installment to aayega, kya hoga to le lete hain, chalo, car le lete hain. What happened, and you purchase any big item, car, AC, fridge, whatever, and you purchase that item. Now your installments started going, and all your saving is going in installments. What happens, when your seniors comes to know about this, they will misuse you, and give you extra works, and you are bound to do that work. Reason is, you have to pay the installments. All your freedom is gone. Your stressful life
And where you will bring out this stress? You will bring out that stress at your home, with your wife, with your kids. You will remain angry every time. Reason is only your one desire. So instead of getting desire for material things, I have written here, look up here. Question is desire which will increase intelligence. Material thing is desire which will decrease your intelligence. So all don't demand for material things in your life. Think always to be good. If you are a banker, try to be a best banker. If you are a teacher, try to be a best teacher. In such a manner, if you live your life, we will remain live happily. Otherwise, what will happen in competitions? Every time if we have this, we will have so many problems. And the biggest problem is anxiety. Many people are suffering from anxiety nowadays only because of tough competition. They feel that yes, I have to do this, I have to do that. And that problems create a big problem in their life. One small trick I want to discuss this with you before I go on the next slide. I want students to tell you one good guide. How many are students here? Kitne log students hain yahan abhi? Students life jee rahe hain. Very good, very good, very good, very good. You all are students. Students, one trick for you. Whenever you prepare for any exam, prepare always writing. Write and study. Make this rule. Believe me, you will be more excellent in your life. And how many are preparing for interviews here? Very good, very good. You all are interviews here. So definitely students, your practice needs an oral. As many times you speak, this will benefit to you. So one important thing I want to share it with you, that as Shubhas has told me, sir, I got selected in bank. So first of all, I would like to congratulate him. Really, it's a matter of pride for me that you got selected. But you must have heard, when I ask you questions, I ask you many times those questions. You told this thing only, na? This is common for every student. When I ask questions many times from a single student, the same question. Even introduction, I ask more than 100 times from everybody. All of you agree? What is the reason behind that? So that, please take a seat. Whenever we are going anywhere in the world, what will happen? We can do a miracle. Where we are speaking, we don't have a single fear. This will only come through oral practice. Coming on our next aspect of smartness is, your conversation is a magnetic link, students. If anybody asks me, sir, मैं अपनी conversation skills बढ़ाना चाहता हूँ, तो उसका एक ही तरीका है, आप conversations करो. By doing conversations, you will increase your conversation skills. So, every person is previously a stranger for you, students. Only then, after that, it may become your good friend, whatever the things. So, first of all, he or she was a stranger for you. But later on, when we feel that there are me-toos, samajhte ho aap? Me-toos, ki humme se kya-kya similarities hai, so they become you. So, the seven things I have brought for you for your conversations is, your first point that I am saying is floodgates. The way, the first expression, whenever we are meeting somebody, what expressions we give? Agar hum expression aise dete hain kisi ko milkar, kaisa lagega usse? Lagega yaar ye kya, mujhe dukhi ho gaya milkar. Right? Ho rahega milte ho rahi. Wow yaar. So he or she will feel good. Agree karte ho? So the first expression, always with a big smile, your expressions. So I have written here that smile, big expressions, your way of saying hello. Ek dhila sa hota hai. Hello yaar. Hello yaar, kaise ho? So there is a difference again? Those your expressions. Your second point, most important is your open-ended questions. Some people are always asking close-ended questions. Some people always ask open-ended questions. Open-ended questions are, yaar kuch apni family ke baare mein batao. Ab there is a big thing to tell about the family. Magar apna name batao, to hardly a line. So always try to ask open-ended questions. Usse kya hai? Ki samne wale ke paas mauka hota hai aapse jyada baat karne ka. Your third point is related to find the me-toos. If you really want to talk to somebody, talk in terms what the another person like. Some people like to work out. Some people like yoga. Some people like to talk on cricket. Some people like to talk on other sports. So whatever me-toos you correlate, you talk in that. That person will feel more good with you, more happy with you. Your next coming part is pay a unique compliment. If every time you will say, yeah, you are looking beautiful, you are looking handsome, so that thing is very ordinary. You should have see the person, ki is person ke andar special quality kya hai. Is person ke andar nayi baat kya hai. Understood? Whenever my wife asks me anything, I tell her, yeah, one compliment should I give you? She said, yes, please give. I said, yeah, whenever you smile, I found Krishan ji in you. She got really very well. Really, yaar, sachi aisi baat hai. Maine kaha, haan, aisi baat hai.
She feels really very happy with this. So I did something different. Agree? And every time if you say beautiful, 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 handsome, handsome, will it be okay? No. You have to find something different in the person. And you speak that thing, that person will always realize. Wo person hamesha us baat ko yaad rakhega. And he will feel, yaar, aap hi wo person ho jisne mujhe wo compliment pehli baar diya tha. Aur main uske layak ab ban gaya hu. Agree karte ho students? Come on, next point. Ask for an opinion. Try to ask the opinion from the persons. Or in India, na, everybody is a doctor. हर इंसान डॉक्टर है. आप किसी से भी कोई भी बीमारी पूछ लो. मुझे बुखार है बेटा, क्या मैं लू? आप बता दोगे. राइट? मेरे पेन है यार, मैं क्या करूं? राइट? आप मुझे बता दोगे. मेरे आंख में थोड़ी प्रॉब्लम है. हाँ सर, चार दो कैप्सूल है, ये सिप्रोमिसिन से आता है, ये आता है. यू विल हैव नंबर ऑफ थिंग्स, यू कैन टेल मी नंबर ऑफ थिंग्स. एग्री विद मी? हाँ. तो एडवाइसिंग, गिविंग एडवाइस इज समथिंग वेरी गुड फॉर द पीपल. मतलब कि इफ यू आस्क फ्रॉम एडवाइस फ्रॉम अनदर पर्सन and he or she give that advice, they will feel really very happy that I am giving advice. Yaar, main advice de raha hu is aadmi ko, bahut acha lag raha hai. Agree karte ho? How many of you are married here? 1, 2, 3, 4. Okay, idhar mere young, aap bhi to married ho yaar, bata do, sharmao mat. Okay, so you 4, 5 are married. Ek kaam karna, ek experiment karna. Just go your home and ask your husband, wife, whatever, and ask them ki yaar ek mere ko baat bataao, mujhe aapse ek raaye leni hai. फिर आप मेरी बात सोचना कि सर ने मुझे कुछ ऐसा कहा था. राइट? फिर आप कोई भी राय लेना और मुझे याद करना. आप उस समय अपने हस्बैंड या वाइफ की फीलिंग्स देखें. दे विल फील गुड इन गिविंग यू दैट गाइडेंस. यू मस्ट बी नोइंग द आंसर. आपको आंसर आता हो, नो प्रॉब्लम. आता हो नहीं आता, डजंट मैटर. बट द थिंग इज दैट एडवाइस. और प्लीज एडवाइस लेने के बाद ये मत करना. देखो अगला क्या है, बी प्रेजेंट, नो मल्टीटास्क. मल्टीटास्क का मतलब है कि आप इधर तो व्हाट्सएप नोटिफिकेशन देख रहे हो, हाँ बोल बोल, हाँ सुन रहा हूं, ऐसा मत करना. ठीक है? तो मल्टीटास्किंग कभी नहीं होना चाहिए. इट मे क्रिएट अ डिजास्टर. तो प्रॉब्लम क्रिएट कर सकती है, ऐसा काम आप मत करना. योर नेक्स्ट पॉइंट इज यू शुड नेम नो द नेम ऑफ द पर्सन. हमेशा पर्सन का नेम रिकॉल करो. ही और शी विल फील मोर बेटर. व्हेन यू रिकॉल अ पर्सन विद अ नेम, दे विल ऑलवेज फील गुड दैट यस, दिस पर्सन नो माई नेम, मेरा नाम पता है इसको. और आफ्टर मेनी इयर्स इफ यू मीट अनदर पर्सन and that person will recall you with a name, you will feel really very good. Yaar, aapko bahut acha lagega. Aur ek aur baat bataun aapko, one thing, you meet any politicians ko sabse pehle yehi sikhaya jata hai ki agar aap politics ki duniya mein aa rahe ho to at least sabke pehle name yaad karo, kyunki ye jo funda hai ye kahan se liya gaya hai, professional life se. Aur professional career ye kehta hai ki aapse chote ho chahe aapke bade ho, you should know the name of each and every person. So this is very important. And not only your name, the place you belong to, your kid's name, even your wife's name, your friend's name, whatever, jitna aap yaad rakh sakte ho uske bare mein aap rakho aur fir uske bare mein discuss karo, they will feel very good. And last I have said, this is a conversation is like a reading a book. You can read what you want. Every person is a good book. And this world is a library. So students, since it's an English class and I want you to make an expert in English, I want you to teach an important aspect, that is how to be smart in English. That is very necessary. So you must have heard that tenses are quite important to learn English. Right? Agree karte ho? But tenses ki limit hai students. Agree karte ho students? Yes, past, present, future. Simple wala jyada use hota hai. Past ke andar kitne parts hote hain? 4 parts hote hain. Simple continuous, perfect, perfect continuous. Right? Wohi part, 4 part uske, wohi 4 part iske. Right? Agree? Hardly there are 12 tenses. Right? There is a limit. But beyond that, there are number of structures also. हाँ, अगर मुझे कोई कहे सर structures के बाद भी कुछ दुनिया है तो मैं उसको दुनिया दिखा सकता हूँ कि हाँ इसके बाद भी बहुत दुनिया है इंग्लिश की. बट एक लिमिट तक structures are also necessary to be learned. And those structures I want to share it with you. मैं चाहता हूँ आप सबके साथ ये shares discuss करूँ. So आप लोग अपनी कॉफीज वगैरह ऑन करो, आपको बेनिफिट मिलने वाला है स्टूडेंट्स इस चीज का. See students, कई बार आपको अपने sentence को let से शुरू करना पड़ता है. Agree करते हो? So at that time you should, whenever you want any sentence, start ending with this. Ne do, you will always use let. Example, hame khelne do. Let us play. Hame prasad khane do. Let us eat oblations. Oblations. Agree karte students? Yes, so whenever this let we are using, we will always use the word ne do. And the formula is very easy. Let plus subject plus V1 plus object. It's very easy. Very easy.
you can learn it within seconds. So the next part, which is more important, is get. Have you heard this word get? Again, I am coming with a new concept with you. Whenever any sentence ends with wow, boliye mere sath, wow. Example, patar prakashit karao, karwao. Get the letter published. Music chalwao. Kya banega? Get the music played. Kya word use karenge? Get the music played. So we have number of options. Provided you should know how to use let, how should you get. There are so many others. Our next part is very, very interesting, students. And they are very different from our tenses part. अगर मैं बोलूं मुझे पानी पीना है तो आप में से कितने बच्चे ये लाइन घर पर बोलते हैं? मैनी ऑफ अस, हम में से बहुत से बच्चे बोलते हैं, एग्री करते हो? अब मुझे ये बताइए, एक सिंपल सी लाइन मैंने बोली मुझे पानी पीना है, इसको हम इंग्लिश में क्या बोलेंगे? शेफाली कम ऑन फास्ट, आई हैव गिव वाटर. ओके, आप क्या बोलेंगे? मुझे पानी पीना है. वेरी गुड, मुझे चाय पीनी है. आई वांट टू ड्रिंक. वी आर यूजिंग सच लाइंस, एग्री करते हो स्टूडेंट्स? तो आप इस सिर्फ एक चीज देखिए, इसके लास्ट में क्या आ रहा है? ना है. सो दैट देयर इज अ फिक्स फॉर्मूला दैट इज सब्जेक्ट प्लस इज एम आर प्लस टू प्लस वी वन प्लस ऑब्जेक्ट. मुझे पानी पीना है, यू विल स्पीक आई एम टू ड्रिंक वाटर, आई एम टू ड्रिंक वाटर. मुझे कॉलेज जाना है, आई एम टू गो टू कॉलेज. उसे खेलना है, ही इज टू प्ले. उन्हें दौड़ना है, दे आर टू रन. तो whenever any sentence ends with ना है नहीं है, we will find there are no use of tenses. These structures. किसकी जरूरत पड़ती है? Structures की, which are very very necessary. That's why in my third book I have named it 70 ways of spoken English. There is a reason behind that. I have given here 70 dynamic structures which may change your life provided you practice it a lot while speaking English. Your next part is, if you are going with na hai, we also need to know na tha also, students. Yes, agree karte ho? The same thing changes with was were. Baki sab same rahega. Example banaye aapko. Mujhe pani peena tha. I was to drink water. Mujhe chai peeni thi. I was to take tea. Chai coffee ke liye take lagaiye kare. Right? Mujhe mandir mein dhog lagani thi. Mujhe mandir mein dhog lagani thi. I was to pay obeisance in the temple. I was to pay obeisance in the temple. क्या मतलब हुआ? मुझे मंदिर में धोख लगानी थी. इस तरीके से स्टूडेंट एक और कंसेप्ट आपको सिखाते हैं, ना होगा. Whenever any sentence ends with ना होगा, सिर्फ may have change होगा, अदरवाइज यही टू रहेगा, यही वी वन रहेगा, यही ऑब्जेक्ट रहेगा, सब्जेक्ट सेम रहेगा. राइट, विल गो. मुझे पीडी क्लास जाना होगा. I may have to go to PD class. हमें क्रिकेट खेलना होगा. We may have to play cricket. हमें दौड़ना होगा. We may have to run. तो हमने तीन कंसेप्ट एक साथ सीख लिए. One is ना है, ना था, ना होगा. ना है is मुझे क्रिकेट खेलना है. I am to play cricket. मुझे क्रिकेट खेलना था. I was to play cricket. मुझे क्रिकेट खेलना होगा. I may have to play cricket. Agree? Three concepts we did in a single term. Your next part related to, we have covered let, get, is, am, are, was, were, may have. Your next part is have to. Have to is somewhat a foundation. अगर मैं आपसे डिस्कस करूं तो have to कुछ कुछ foundation है. अगर यहां पर कभी आपको मिल जाए word have to, it means ना पड़ता है. Agree करते हो? ना पड़ता है. हमें English में बोलना पड़ता है PD classes पर. So at PD classes we have to speak in English. राइट, हमें जल्दी लिखना पड़ता है. वी हैव टू राइट फास्ट. उसे रोज लेक्चर देना पड़ता है. ही हैज टू डिलीवर अ लेक्चर डेली. ही हैज टू, तो मींस हैव टू के साथ क्या लग जाएगा? हैज टू. हैज कब लगता है हमें पता ही है. ही शी इट सिंगुलर के साथ हैज लग जाएगा. आई वी यू दे प्लूरल के साथ हैव लग जाएगा. तो हमने ये भी कंसेप्ट सीख लिया और वी हैव लर्न has to concept also. अगर यही अगर ना पढ़ता की जगह ना पढ़ा होता, then students had लग जाता, had to लग जाता.
एग्जाम्पल, उसे कपड़े धोने पड़े, शी हैड टू वॉश क्लोथ्स, हमें इंटरव्यू देना पड़ा, आई एम टू फेस एन, आई हैड टू, हमें, वी हैड टू फेस एन इंटरव्यू, एग्री? तो ना पड़ा आते ही क्या लग जाएगा, हैड टू, और इसी तरह से स्टूडेंट्स वन इज ना पड़ेगा, क्या वर्ड है, ना पड़ेगा, विच विल हैव, विल हैव टू, विल के साथ तो भी हैज नहीं लग सकता, मोडल है, विल हैव टू, इसलिए सिर्फ हैव ही लगेगा, विल हैव टू, हमें पीडी क्लासेस पर लेक्चर अटेंड करना पड़ेगा, वी विल हैव टू अटेंड अ लेक्चर एट पीडी क्लासेस, हमें इंग्लिश में बोलना पड़ेगा, वी विल हैव टू स्पीक इन इंग्लिश, हमें मूवी देखनी पड़ेगी, वी विल हैव टू सी मूवी, राइट? वॉच और सी में थोड़ा सा डिफरेंस है, जो सी है, जो वॉच है, तो वॉच जो वर्ड है वो प्रोबेबली आईएनजी कंसेप्ट्स के साथ ज्यादा लगाइए करें, जहां पर रहा है रही है, व्हाटएवर आईएनजी कंसेप्ट्स, ऑलवेज यूज वॉच, अदरवाइज ट्राई टू यूज सी, देयर आर अदर ऑप्शंस, वन इंटरेस्टिंग इज विल डू, आज तक आपने यूज नहीं किया इसको, सी विल डू बहुत इंटरेस्टिंग है, आप इसको यूज करिए आज के बाद, कंसेप्ट बहुत अच्छा है, दैट इज विल डू, इसका मीनिंग होता है चलेगी, चलेगा, एग्जाम्पल आप बोलते हैं चाय चलेगी, कॉफी चलेगी, आपको घर से घर पे गए आप बोल रहे कॉफी चलेगी यार, तो टी विल डू, कॉफी विल डू, ठंडा पानी चलेगा यार, कोल्ड वाटर विल डू, एग्री करते हो? तो चलेगा चलेगी में क्या यूज करोगे जब आपके यार क्या ऑप्शंस है, ये चल जाएगा, चलो मेरे पास, तो क्या लिखोगे आप, विल डू, और चाय चलेगी, टी विल डू, एग्री करते हो? और नेक्स्ट कंसेप्ट कम अगेन, That is let alone. दूर की बात, क्या वर्ड यूज का, दूर की बात, बोलो मेरे साथ, दूर की बात means let alone. चलना तो दूर की बात, दौड़ना तो दूर की बात, वो चल भी नहीं सकता, he can't run, he can't walk on foot, let alone run. क्या वर्ड यूज किया हमने, He can't walk on foot, let alone run. बंगला खरीदना तो दूर की बात, वो साइकिल भी नहीं खरीद सकता. He can't purchase a bicycle, let alone buy a bungalow. क्या बोला हमने, He can't purchase a bicycle, let alone buy a bungalow. तो मीनिंग क्या हुआ let alone का, दूर की बात, मीन्स ये तो बहुत ही दूर की बात है, लेट अलोन का मीनिंग, एग्री करते हो? ये भी एक अच्छी स्ट्रक्चरल का पार्ट है. नेक्स्ट इज बहुत इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट्स, अगेन आप सबके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बहुत से काम आप करवाते हो, एग्री करते हो? मेरे से करवाना पड़ता है हमें, तो गेट और वी थ्री लगता है, कैसे लगेगा, मैंने कपड़े धुलवाए, आई गेट क्लोथ वॉश्ड, क्या वर्ड यूज किया मैंने, आई गेट My clothes washed. तो हमेशा get के साथ क्या लग रहा है ये V3. तो वाता है, कोई काम वाना है, करवाना है, तो हमेशा क्या लगाएंगे, मुझे अपने फेस पे शेव करवानी है, बताइए, I get my face shaved. कौन सी फॉर्म लगेगी, थर्ड फॉर्म, अंडरस्टूड? उसने अपने बर्तन धुलवाए, She get her utensils washed. Got it? बहुत यूज होती है. वाना जो वर्ड है ये हर किसी के कंसेप्ट में नहीं आता, इसमें थ्री वर्ड्स वी कैन यूज, वन इज गेट, वन इज मेक, अनदर इज हैव, थ्री वर्ड्स यूज होते हैं, हम फिलहाल इसकी तरफ है, दैट इज गेट कैरीज वी थ्री विच शोज दैट दिस वर्क इज बीइंग डन बाय अदर्स. कमिंग ऑन द नेक्स्ट पार्ट, वी हैव सीन ओफन एंड यूज टू, अगेन दो वर्ड आपको आज ऐसे सिखा रहा हूं जो आप अपनी वोकैब के अंदर डालो, your vocabulary will be furnished and you will definitely be a smart conversationalist. One is often. कई काम किया करते हैं, क्या कहते हैं, किया करते हैं, जैसे एक व्यक्ति इस हवेली में आया करता है, a man often comes in this enclave, a man often comes in this enclave. हम लेक्चर अटेंड किया करते हैं, we often attend lecture.
एग्री करते हो स्टूडेंट्स? तो या करता है, क्या लिखा जाएगा इसका? या करता है, ही करती है, ये करती है, ऐसे में क्या लगेगा? ऑफन। मैं वहां जाया करता हूं, एग्जाम्पल, तो आई ऑफन गो देयर, राइट? सबसे ज्यादा यूज होता है ऑफन और इन दोनों में से यूज टू, ये ज्यादा यूज होगा। दिस इज फॉर अ पास्ट हैबिट। क्या स्टूडेंट्स? ये पास्ट हैबिट, जो आप पहले किया करते थे अब नहीं करते। एग्जाम्पल, मैनी ऑफ माई स्टूडेंट्स गेट सक्सेस एंड दे लेफ्ट पीडी क्लासेस एंड अचीव देयर डिजायर्ड एम्स। एट दैट टाइम वो ऐसा बोलेंगे, हम यार पीडी क्लास जाया करते थे, हम यहां ये किया करते थे, तो वी यूज टू गो टू पीडी क्लास। क्या बोलेंगे? वी यूज टू गो टू पीडी क्लास। हम एप्पल खाया करते थे पहले, वी यूज टू ईट एन एप्पल, है ना? अगर कोई सिगरेट पिया करता है तो, पिया करता था तो, ही यूज टू स्मोक, नो नीड फॉर सिगरेट। पर सिगरेट की स्पेलिंग फिर भी आपको सिखाना चाहूंगा, हर किसी को आती नहीं है। जी ए आर ई डबल टी ई, थोड़ी कॉम्प्लिकेटेड है, आपके काम आएगी, मगर आप इसका मतलब ये नहीं कि सिगरेट को रोज याद करें, ठीक है? तो यू विल यूज दिस वर्ड यूज टू ऑफन। देर आर थ्री गुड वर्ड स्टूडेंट्स। वन इज थ्री स्ट्रक्चर्स अगेन अबाउट टू। फर्स्ट इज अबाउट टू, तो अबाउट इज यूज व्हेन समथिंग इज, कुछ भी चीज आने वाली है। एग्जाम्पल, ट्रेन आने वाली है, क्या बोलोगे? ट्रेन इज अबाउट टू कम, है ना? हमें इंग्लिश आने वाली है, इज अबाउट टू कम इन आर अंडरस्टैंडिंग। बच्चे रोने वाले हैं, चिल्ड्रन आर अलाउड टू वीप क्राई, जो वाक लगाने चाहिए, चिल्लाते हैं बच्चे। नेक्स्ट इज बिगिन, नेक्स्ट इज बिगिन। बिगिन मीन्स ये काम लगने लगा है। लाइक सपोज यू सी, सर्दियों में सूरज जल्दी छिपने लगता है। द सन बिगिन टू सेट अर्ली इन द विंटर्स, द सन बिगिन टू सेट अर्ली इन द विंटर्स। तो आपने क्या कहा? कोई भी काम करने लगता है तो हम क्या बोलेंगे? बिगिन टू, स्टार्ट होना। बच्चे रोने लगते हैं, इंग्लिश कर दो, चिल्ड्रन बिगिन टू। और अगर मैं बोलूं बच्चे रोने लगे तो ना पास्ट हो गया ना, बिगिन का बिगेन बन जाएगा। तो यू यूज चिल्ड्रन बिगेन टू क्राई। वे हंसने लगते हैं, इंग्लिश करो, दे बिगिन टू लाफ। मगर अब मैं बोल रहा हूं वे हंसने लगे, कल वे हंसने लगे तो क्या बोलेंगे? दे बिगेन टू, राइट? तो आपने इसके अंदर दो बातें सीख ली। वन इज बिगेन, क्योंकि इसकी तीन फॉर्म्स होती है, वन फॉर्म इज बिगिन, सेकेंड इज बिगेन एंड थर्ड इज बिगन। तो हमने सेकेंड फॉर्म यूज करनी है अगर पास्ट की बात है तो विल से बिगन। योर लास्ट पॉइंट, वन मोर पॉइंट इज देयर, दैट इज एबल टू, कुछ कर पाना। अगर आप सच्ची में कुछ कर पाते हो, यू विल यूज द वर्ड एबल। तो मैं इंग्लिश बोल पाता हूं, आई एम एबल टू स्पीक इंग्लिश, वट एवर वाक्पटुता के साथ, तो यू विल यूज फ्लुएंटली। मैं इंटरव्यू दे पाता हूं, आई एम एबल टू फेस एन इंटरव्यू, राइट? मैं यह कर पाता हूं, आई एम एबल टू डू दिस। तो एबल वर्ड इज बीइंग यूज्ड हियर। आपको मैंने जितने भी स्ट्रक्चर सिखाई, आप फिर से इस लेक्चर्स को गो थ्रू ना, यू विल कम टू नो दैट आई हैव यूज्ड नॉट अ सिंगल टेंस एट ऑल, एक भी टेंस का वर्ड नहीं आया, राइट? दिस इज स्मार्ट कन्वर्सेशन, यू नीड नॉट एनी टेंसेस स्टूडेंट्स, जस्ट रिकॉल द स्ट्रक्चर्स, स्पीक आउट, प्रैक्टिस इट, यू विल बिकम अ गुड इंग्लिश स्पीकर, आई प्रॉमिस यू। कमिंग टू द नेक्स्ट पार्ट, दैट इज मास्टरिंग स्किल्स। इफ यू रियली वॉन्ट टू बी अ मास्टर इन योर स्किल्स, फर्स्ट थिंग इज ऑलवेज इन माई लेक्चर्स आई से लिसन मोर स्पीक लेस, हमेशा सुनो ज्यादा बोलो कम। नेचर भी हमसे यही चाहता है, दैट्स वाई नेचर ने हमें टू नोज टू ईयर्स दिए, एग्री करते हो? yes. कि हम सुने ज्यादा। योर सेकेंड पॉइंट इज यूज प्रॉपर ग्रामर, बट इसके अंदर मैं एक एडिशनल आपको बात बताना चाहूंगा, दैट ग्रामर इफ इट इज रॉन्ग ऑल्सो चलेगी, बट इफ यू डोंट हैव अ वर्ड टू स्पीक नहीं चलेगा। तो वोकैब पावर इज मोर इंपॉर्टेंट रेदर देन ग्रामेटिकल। इस एमआर में अगर गड़बड़ है चलेगा, बट अगर आपको वर्ड ही नहीं पता तो हाउ इट इज पॉसिबल फॉर यू टू स्पीक। तो आपकी वर्ड पावर स्ट्रांग होनी चाहिए, राइट? तो मैंने कुछ अच्छे वर्ड पावर आपके लिए लिए हैं, आप लिखना, जितना लिख पाओ ले लेना, अदरवाइज दिस लेक्चर वुड बी ऑन यूट्यूब, सो आप इजीली आराम से देखना,
धीरे धीरे एक एक वर्ड को लिखना, कॉपी में लिखना, याद करना, वेरी स्लोली. इन वर्ड्स पे अगर आपकी कमांड होगी, आई प्रॉमिस यू, यू विल लर्न सो मेनी न्यू थिंग्स इन योर लाइफ. और ऐसे ऐसे वर्ड हैं जो आपके लाइफ में काम आएंगे आएंगे. वॉट एवर यू आर ए स्टूडेंट, यू आर अ प्रोफेशनल, यू आर हाउस वाइफ, आई प्रॉमिस यू ये वर्ड आपकी लाइफ में काम आएंगे आएंगे. कमिंग टू द नेक्स्ट थिंग, सम प्रोनाउंसिएशन ऑफ द वर्ड्स. मेनी पीपल आर प्रोनाउंसिंग इन अ रॉन्ग मैनर, इन स्लैंग वर्ड्स बोलते हैं. आई वाना, आई वॉन्ट टू बोलना चाहिए ना, तो हम क्या बोलते हैं, आई वाना, राइट, आई डू नो, आई डोंट नो, आई गोना. सो ऐसे वर्ड्स कम यूज करो आप. सम स्मार्ट वर्ड्स, कुछ स्मार्ट वर्ड्स की लिस्ट है छोटी सी, फिर मैं आपको एक बहुत बड़ी वोकैब की एक चार्ट देने जा रहा हूं. वो आपको इतने इंप्रूव कर देगी दैट यू कांट थिंक कि वन डे के अंदर इतने वर्ड्स मैं याद कर सकता हूं. मगर हाँ, अगर आपने एक वीक लगा दिया इन वर्ड्स के साथ, आप डेफिनेटली एक अच्छी वोकैब पावर के गुरु बन जाओगे. पहले तीन ये करिए, फिर उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं. टू आंसर योर क्वेश्चन, इसकी जगह हमें क्या बोलना चाहिए, इन रेस्पॉन्स टू योर क्वेश्चन. नेक्स्ट इज लेट्स बिगिन, उसकी जगह क्या बोलना चाहिए, लेट्स कमेंस. क्या वर्ड यूज करें, कमेंस. अनदर इज अंडरस्टैंडिंग, कॉम्प्रिहेंड. इट ऑल्सो मीन्स अंडरस्टैंडिंग ओनली. कुछ अच्छे वर्ड्स है, मगर अब जो मैं आपके लिए वर्ड लिस्ट ला रहा हूं वो इसलिए ला रहा हूं ताकि आप डिजाइन हो और इतनी अच्छी वो क्या पावर बना लो अपनी, जो बहुत ही यूनिक हो. जितने लिख पाओ राइट, जो रह जाए आप यूट्यूब पे देखो, नो प्रॉब्लम एट ऑल. बट अ बिग लिस्ट इज कमिंग इन फ्रंट ऑफ यू. सी स्टूडेंट्स, दिस इज अ ग्रेट ग्रेट बिग लिस्ट एंड अ डायनेमिक लिस्ट इन फ्रंट ऑफ अस, व्हिच विल मेक योर वोकैब वेरी स्ट्रॉन्ग. सो आई होप इट विल बी एडमिट इन द कैमरा, कैमरे में बहुत अच्छे से आ जाए, उसके बाद आप मेरी तरफ ले लो, देन आई विल एक्सप्लेन ईच एंड एवरी वर्ड टू यू. दिस इज अ लिस्ट ऑफ डायनेमिक वर्ड्स एंड ये ऐसे वर्ड्स बनाए गए हैं, व्हेनेवर एट एनी टाइम यू आर गोइंग टू स्पीक, दिस वर्ड्स विल बी वेरी वेरी हेल्पफुल टू यू. तो चलिए इन वर्ड्स को अपने शेयर करिए, आप लोग अपनी कॉपी ऑन करो, जितने लिख पाओ आप लिख लेना, अदरवाइज यू कैन गो ऑन माय यूट्यूब. माय फर्स्ट वर्ड इज सैलड डेज. सैलड खाते हो सब, खाते हो सैलड डेज, बोलिए मेरे साथ. हाँ, बोलना ज्यादा जरूरी है, लिखना फिर भी चल जाएगा स्टूडेंट्स, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप यूट्यूब पे देखे लिखना आराम से. बट वन इज बोलना मेरे साथ, वन इज सैलड डेज. सैलड डेज मीन्स केयर फ्री डेज, रिलैक्स डेज. सुभाष की मैरिज नहीं हुई थी ना, जब सुभाष वॉज वेरी फ्री, रात को 11 बजे आना आराम से, ठीक है, दैट वॉज इन केयर फ्री डेज, ठीक है, रिलैक्स, नो टेंशन एट ऑल. तो इस तरीके से इसे बोला जाता है, केयर फ्री डेज. तो सैलड डेज, गॉट इट. क्या हम नए वर्ड पे चले, योर नेक्स्ट इज सियास्ता. सियास्ता मीन्स दोपहर का आराम. तो आप आराम करेंगे, अब गर्मी आ रही है राइट, समर्स आ गई है, तो आप सब कम से कम एक दो आवर्स सोएंगे, तो आप क्या लेंगे, सियास्ता. आप क्या वर्ड यूज करेंगे, सियास्ता. और सर्दियों में आपको धूप सेकनी पड़ती है, तो आप उसको बोलोगे बास्किंग. क्या वर्ड यूज करोगे, बास्क, बी ए एस के. बास्क का मीनिंग धूप सेकना और सियास्ता का मीनिंग दोपहर का आराम करना. एग्री विद मी, वेरी गुड. योर प्रोनाउंसिएशन आई नीड स्टूडेंट्स. योर नेक्स्ट वर्ड इज किथ एंड किन. किथ एंड किन का मीनिंग होता है स्टूडेंट रिलेटिव्स. आप इस वर्ड को यूज कीजिए, किथ एंड किन. माय किथ एंड आई हैव लॉट्स ऑफ किथ एंड किन्स. मेरे बहुत से रिलेटिव्स हैं. उसकी जगह क्या बोलोगे, किथ. स्मार्ट वर्ड्स यूज करो, स्मार्ट. आप स्मार्ट बन जाओगे. भाई बहन मत बोलो, ब्रदर सिस्टर नहीं, सिबलिंग्स. क्या वर्ड यूज करते हो आजकल, सिबलिंग्स. वैसे ही रिलेटिव्स को क्या बोलोगे, किथ एंड किन. कमिंग टू द नेक्स्ट वर्ड, क्वेंच द थर्स्ट. क्वेंच द थर्स्ट का मीनिंग होता है प्यास बुझाना. मैंने अपनी क्रो वाली स्टोरी के अंदर आपको एक वर्ड यूज भी किया था, क्वेंच द थर्स्ट. क्वेंच का मतलब बुझाना, तो प्यास बुझाना. कमिंग टू द नेक्स्ट वर्ड, सुपरफ्लुअस. सुपरफ्लुअस का मीनिंग होता है एक्स्ट्रा, अननेसेसरी. क्या वर्ड है, सुपरफ्लुअस. क्या मीनिंग है इसका, एक्स्ट्रा, अननेसेसरी. क्या वर्ड है ये, सुपरफ्लुअस. कमिंग टू द नेक्स्ट वर्ड, एनक्लेव. एनक्लेव मैंने आपको जब एग्जांपल्स दिए थे तब समझाया था वर्ड. एनक्लेव एक व्यक्ति की हवेली में आया करता है. एग्री करते हो, उसके अंदर वर्ड आई थी हवेली, तो हवेली को हम क्या कहते हैं, एनक्लेव. क्या वर्ड यूज करेंगे, एनक्लेव. कमिंग टू द नेक्स्ट वर्ड, स्कियर. बोलिए मेरे साथ, स्कियर. वंशज, वंशज. वह अकबर का वंशज है, ही इज अ स्कियन ऑफ अकबर. ही इज अ स्कियन. स्कियन का मीनिंग वंशज. कमिंग टू द नेक्स्ट वर्ड, स्पेंड थ्रिफ्ट. क्या वर्ड है, स्पेंड थ्रिफ्ट, अधिक खर्चीला. बहुत से लोग बहुत खर्चीले होते हैं, तो हम उनको क्या बोलते हैं, स्पेंड थ्रिफ्ट. इसके लिए एक नया वर्ड होता है, एक्स्ट्रा वेगेंट. क्या वर्ड होता है, एक्स्ट्रा वेगेंट. एक्स्ट्रा वेगेंट का क्या मीनिंग होता है स्टूडेंट, सेम, स्पेंड थ्रिफ्ट, एक्स्ट्रा वेगेंट, दोनों का मीनिंग क्या है, अधिक खर्चीला. मगर इसका ऑपोजिट देखे तो हम वर्ड यूज करेंगे माइजर. इसके कंजूस व्यक्ति को क्या बोलेंगे, माइजर. कंजूस व्यक्ति के लिए एक और वर्ड होता है, आगे आएगा, चीज पेरिंग पर्सन, अभी मत लिखिए, इट विल कम इन सून. योर नेक्स्ट वर्ड इज
रिसाइट. रिसाइट मींस पोएम वगैरह. जब आपको पोएम सुनानी है किसी बच्चे को तो आप क्या बोलेंगे? रिसाइट द पोएम, मुझे पोएम सुनाओ. तो यू से रिसाइट. मगर सच बोलने के लिए अटर वर्ब यूज करो, यू डबल टी ई आर. क्या वर्ड यूज करोगे? अटर. अटर किसके लिए यूज करोगे? सच बोलने के लिए. और पोएम वगैरह के लिए रिसाइट. कमिंग ऑन नेक्स्ट वर्ड, सेवंथ हेवन. अगर मैं एक वर्ड यूज करूंगा आप सबके साथ, टुडे आई एम ऑन सेवंथ हेवन. रीजन, वन ऑफ माय डियरेस्ट स्टूडेंट गॉट सिलेक्टेड इन आर्मी, सो इट्स नाइस. क्लैप फॉर हर दैट शी गॉट सिलेक्टेड इन आर्मी एंड नाउ शी इज अ लेक्चरर इन आर्मी स्कूल. इट्स अ मैटर ऑफ प्राइड फॉर ऑल ऑफ अस. हाउ आर यू फीलिंग शिफाली? कैसा लग रहा है आपको? वेरी नाइस फीलिंग. ओके, व्हेन योर रिजल्ट कम आउट? वेरी नाइस एंड क्रेडिट गॉड्स गोस टू यू. Oh, it's my pleasure. But since you are my diligent student, that's why you achieved this success. I'm very proud of you. So see students, aaj jo Shefali hai, wo 7th heaven pe hai. Agree karte ho? Reason, she got selected in army school interview. Coming to the next word, loitering. Kya word hai? Loitering. Gediya marni. Awara log, gediya mar rahe hai. Theek hai? Wandering. Kya word hai? Wandering. Same, loitering, wandering, strolling. Strolling. क्या वर्ड यूज करोगे? Strolling, loitering, wandering, strolling. ये सब का मीनिंग क्या है? घूमना फिरना, गेड़े मारना. ठीक है, तो ये कौन मारता है? ठीक है, वैगाबोंड बोलते हो शायद आ जाए वर्ड. लेट अस सी. कमिंग टू द नेक्स्ट वर्ड, स्टैंड बाय. स्टैंड बाय वर्ड आपको जल्दी से नहीं मिलता. इसका मीनिंग होता है निभाना. वेरी गुड. अगर किसी को रिकॉल है तो बहुत अच्छी बात है. निभाना. अगर आप आज भी घर पे जाए तो अपने घर में किसी भी मेंबर को उठा लेना, उसको बोलना आप इंग्लिश में वेल वर्स्ड हो. अगर वो बोले हां तो उससे सिर्फ एक क्वेश्चन पूछना, उसे बोलना निभाने की इंग्लिश बताओ. मैं प्रॉमिस करता हूं जल्दी से वो नहीं बता पाएंगे. और आप उन्हें बताना कि उसका मीनिंग क्या होता है. स्टैंड बाय. हैविंग द नेक्स्ट वर्ड, सैक्रामेंट्स. क्या वर्ड है? सैक्रामेंट, संस्कार. आपके पेरेंट्स ने आपको बहुत अच्छे संस्कार दे रखे, इसीलिए आप पीडी क्लासेस से कुछ सीखने आए हो. सैक्रामेंट्स मींस संस्कार. एग्री करते हो? योर नेक्स्ट वर्ड, चम फ्रेंड. क्या वर्ड है? चम फ्रेंड, बचपन का दोस्त. अगर मैं दूसरे वर्ड में बोलूं लंगोटिया यार, क्या कहलाएगा? लंगोटिया यार. किसे बोलेंगे? चम फ्रेंड. चमचम वर्ड यूज करो आप, चम फ्रेंड. राइट, इसी से रिलेटेड एक नया वर्ड साथ में अटैच्ड है, बोजम फ्रेंड, पक्का दोस्त. बोजम फ्रेंड. क्या वर्ड है? बोजम फ्रेंड. कमिंग टू द नेक्स्ट वर्ड, सनस्ट्रोक. क्या वर्ड है? सनस्ट्रोक. इसका मीनिंग है लू लगना. अब बहुत सी गर्मी आ रही है, तेजी से गर्मी बढ़ती जा रही है, तो धीरे धीरे हम क्या कहेंगे? सर सनस्ट्रोक शुरू होगी, सर लू लग रही है. दैट इज सनस्ट्रोक. सेम वर्ड अनदर, दैट इज स्कोर्चिंग हीट. क्या वर्ड आया हमारे सामने? स्कोर्चिंग हीट, झुलसा देने वाली गर्मी. कौन सी गर्मी? झुलसा देने वाली गर्मी. क्या कहलाएगी? स्कोर्चिंग हीट. क्या कहलाएगी? स्कोर्चिंग हीट, झुलसा देने वाली गर्मी. योर नेक्स्ट वर्ड, अगर मैं इसी में अगर ऑपोजिट करूं, बहुत ठंड भी पड़ती है तो उस समय आप बोल सकते हो फ्रीजिंग कोल्ड. क्या वर्ड यूज करोगे? फ्रीजिंग कोल्ड. कमिंग ऑन द नेक्स्ट वर्ड, आइसिंग ऑन द केक. क्या वर्ड यूज करोगे? आइसिंग ऑन द केक. आइसिंग ऑन द केक का मीनिंग स्टूडेंट्स, सोने पे सुहागा. वेरी गुड, वेरी गुड, वेरी गुड. और तुम मेरी आंखों के तारे हो, तो कौन सा वर्ड यूज करोगे? स्टार ना बोलकर एप्पल बोलिए. यू आर द एप्पल ऑफ माई आई. क्या बोलेंगे? हाँ, स्टार ऑफ एन आई मत बोलिए. क्या बोलेंगे? एप्पल ऑफ एन आई. कमिंग टू द नेक्स्ट वर्ड, सैक्रोसेंट. क्या वर्ड है? सैक्रोसेंट. इसका मीनिंग है परम पावन. मुझसे लोग पूछते हैं कि सर आपने अपने इंस्टीट्यूट का नाम व्हाई यू कीप इट सेवंथ डे पर्सनालिटी डेवलपमेंट क्लासेस, आपने सेवंथ डे क्यों रखा? तो मैं उनको रीजन देता हूं कि सेवन जो वर्ड है वो दुनिया में सात जो अक्षर है ये परम पावन है. आपने सब सप्तऋषि सुना होगा, मंडल, आपने सात समुद्र सुना होगा, आपने हर चीज सुनी होगी ये सब, राइट? तो ये रीजन, ये जो सात जो वर्ड है ये क्या है? परम पावन. एग्री? आगे बढ़े हम. योर नेक्स्ट वर्ड इज स्टीरियोटाइप वर्क. स्टीरियोटाइप. क्या वर्ड है? स्टीरियोटाइप. व्हाट डज इट मीन? स्टीरियोटाइप मीन घिसा पिटा, मोनोटोनस ग्राइंड. घिसा पिटा वर्ड, घिसा पिटा काम. क्या कहलाएगा? स्टीरियोटाइप. मुझे स्टीरियोटाइप वर्क बिल्कुल पसंद नहीं है. घिसा पिटा, एक ही काम, एक ही चीज. नहीं, हर दिन नया काम होना चाहिए. आपके सामने कॉम्पिटिशन हो जाए तो आप ज्यादा स्ट्रॉन्ग रहोगे, इसीलिए मुझे आर्मी लोग बहुत पसंद है. योर नेक्स्ट वर्ड इज स्टफी इनसाइट. क्या वर्ड है? स्टफी इनसाइट. स्टफी इनसाइट का मीनिंग होता है स्टूडेंट्स उमस होना. अगर आज एसी ना चले तो क्या होगा? यहां पर उमस हो जाएगी, हवा नहीं रहेगी, तो बिल्कुल भी हवा ना होना क्या कहलाएगा? स्टफी इनसाइट, ह्यूमिडिटी हो जाएगा.
योर नेक्स्ट वर्ड इज वर्सेटाइल. आप इस वर्ड को अपनी स्ट्रेंथ में यूज करो. आई एम अ वर्सेटाइल पर्सनैलिटी. आई एम ए वर्सेटाइल पर्सनैलिटी विच मीन्स वॉट? यस, मैं हर माहौल में अपने आप को एडजस्ट कर लेता हूं या लेती हूं. तो यू विल यूज द वर्ड वर्सेटाइल. इट्स अ गुड वर्ड. योर नेक्स्ट वर्ड इज जोवियल. क्या वर्ड है? जोवियल विच मीन प्रसन्नचित, खुश रहने वाला. आप ये बोल सकते हैं मैं सर आई एम अ जोवियल पर्सन एंड आई डोंट लाइक एनीबॉडी टू रिमेन सैड इन माय कंपनी. मैं एक प्रसन्नचित व्यक्ति हूं और अपने माहौल में किसी को दुखी नहीं देख सकता. इट्स अ गुड वर्ड. योर नेक्स्ट वर्ड इज ब्रिदंस. क्या वर्ड है? ब्रिदंस. ब्रिदंस और ब्रदर्स में इतना डिफरेंस है कि ब्रदर का मीनिंग होता है भाई. रिडिक्यूलस. द वर्ड इज रिडिक्यूलस. रिडिक्यूलस मीन्स वॉट? रिडिक्यूलस मीन्स हास्यपर, बेतुका. तो हमने पीछे वाला वर्ड किया ब्रिदंस मीन्स पर्सन ऑफ द सेम प्रोफेशन. ब्रिदंस का हमने क्या सीखा था अभी? पर्सन ऑफ द सेम प्रोफेशन. एक ही प्रोफेशन में अगर दो व्यक्ति हैं तो एक दूसरे को क्या कहेंगे? ब्रिदंस. और जो रिडिक्यूलस है उसका मीनिंग क्या है? हास्यपर, बेतुकी बात. क्या कहलाती है? रिडिक्यूलस. तो आप इस वर्ड को यूज करो अपनी वोकैब में प्लीज. अगर कोई भी उल्टी सीधी बात है तो आप क्या बोलोगे? इट्स रिडिक्यूलस यार. क्या बोलोगे? इट्स रिडिक्यूलस. हास्यपद बात है, बेतुकी बात है. योर नेक्स्ट वर्ड कमिंग ऑन द चीज पेयरिंग पर्सन. क्या वर्ड है स्टूडेंट्स? चीज पेयरिंग पर्सन मींस व्हाट? कंजूस आदमी, माइजर मैन. क्या बोलोगे इसको? चीज पेयरिंग पर्सन. योर नेक्स्ट वर्ड इज बैकसीट ड्राइवर. बोलिए मेरे साथ. चुगलखोर. बैग बाइटर को आप बैकसीट ड्राइवर भी बोल सकते हो. किसको बोलोगे? चुगलखोर. चुगलखोर को क्या बोलोगे? बैकसीट ड्राइवर. कमिंग टू द नेक्स्ट वर्ड, वेयर अबाउट्स. क्या वर्ड है? वेयर अबाउट्स. सो वेयर अबाउट्स मींस अतापता. वेयर अबाउट्स अतापता. क्या आते बताए भाई तुम्हारे? योर नेक्स्ट वर्ड इज रेड लेटर डे. ओहो, मेरा आज का दिन सबसे रेड लेटर डे है क्योंकि आज मेरे बहुत से स्टूडेंट सिलेक्ट हुए हैं. वन ऑफ माय रियल नेफ्यू आल्सो गॉट सिलेक्टेड इन बैंक. माय सुभाष, माय डियरेस्ट स्टूडेंट्स आल्सो गेट सिलेक्टेड इन बैंक एज एन एसओ. And my dearest, lovable, our fairy, also got selected. That she passed an interview of army school. So it's a matter of pride for Shefali also. My most more dearest student. My blessings are always with her. So ये दिन आज का मेरे लिए क्या बन गया? Red letter day. सबसे ज़्यादा यादगार दिन. Agree? Coming to the next word. Walking paper. वॉकिंग पेपर मीन्स टर्मिनेशन लेटर. किसी को वॉकिंग पेपर मिल जाए इसका मतलब क्या भाई? घर जाओ. वॉकिंग पेपर आपके लिए. वाट, डब्ल्यू ए आर टी. क्या वर्ड है? वाट. क्या होता है? मसा. और मोल क्या होता है? दिल. और खाने वाले दिल को क्या कहते हैं? सिसेम. क्या वर्ड यूज करेंगे? सिसेम. और वाट क्या था? मसा. और मोल क्या था? दिल. चले आगे. कमिंग टू द नेक्स्ट वर्ड, वेक्स्ड इशू. क्या वर्ड है? वेक्स्ड इशू, पेचीदा मामला. मैं जो आपको वर्ड्स करवा रहा हूं ये वर्ड्स बहुत ही सर्च्ड आउट वर्ड्स हैं जो जल्दी से आपको नहीं मिलते. अगर आप प्रैक्टिस में लाओगे, याद रखोगे, व्हेनेवर यू आर स्पीकिंग इंग्लिश आप इन वर्ड्स को कंपल्सरी आपको यूज करना पड़ेगा. और उसमें अगर आपको आता होगा यू विल बिकम अ फ्लुएंट स्पीकर. एंड इफ यू आर नॉट नोइंग यू वॉन्ट मेक योर फ्लुएंसी एज प्रॉपरली एज यू कैन. कमिंग टू द नेक्स्ट वर्ड, दैट इज वॉक. क्या वर्ड है? वॉक. फैशन. आपने वॉक शोरूम देखा होगा. फैशन. वॉक का मीनिंग क्या होता है? फैशन. कमिंग टू द नेक्स्ट वर्ड, वेगाबॉन्ड. आ गया भाई आवारा. राइट, इसका नया वर्ड आपको बताते हैं, हुलिगन्स. बोलिए मेरे साथ, हुलिगन्स. गर्ल्स को छेड़ना सबसे ज्यादा बुरी आदत. उनको नहीं पता हमारे घर में भी बहने हैं तो सबसे ज्यादा बुराई हमारे देश की ईव टीजिंग कहलाती है. क्या वर्ड बोलेंगे? ईव टीजिंग. बोलो मेरे साथ, ईव टीजिंग. और वेगाबॉन्ड क्या है? गुंडागर्दी. हुलिगनिज्म क्या है? गुंडागर्दी. वेगाबॉन्ड्स गुंडे, हुलिगन्स गुंडे, आवारा. ऑल दीज आर लॉयटरिंग हियर एंड देयर. लॉयटरिंग का मीनिंग सिखाया था आपको. व्हाट डज इट मीन? गेड़िया मारना. कमिंग टू द नेक्स्ट वर्ड, वेल. वेल मींस घूंघट. वेल सिस्टम इन इंडिया, बहुत पहले बहुत ज्यादा वेल सिस्टम था, आज भी है मगर थोड़ा कम हो गया. वेल सिस्टम क्या होता है? घूंघट पर था. नेक्स्ट वर्ड इज वर्मिलियन, जिसे हम सिंदूर बोलते हैं, शायद कॉमन वर्ड है, आप सबको मालूम होगा. वेस्पर्स, जो अब बहुत कम हो गई है क्योंकि व्हाट्सएप और फेसबुक आ गई है हमारी दुनिया में. वेस्पर्स मींस संध्याकालीन पूजा. शाम के समय जो पूजा की जाती है उसे क्या कहते हैं? वेस्पर्स. इसे बोलेंगे इवनिंग हाइम्स. क्या वर्ड यूज करेंगे? इवनिंग हाइम्स. संध्याकालीन पूजा क्या कहलाती है? वेस्पर्स या फिर इवनिंग हाइम्स. और हाइम्स क्या होते हैं स्टूडेंट्स? पूजा पाठ ये, पर जो गाने वाले, जिस तरीके से आप पूजा पाठ करते हो, दैट इज इवनिंग हाइम्स. कमिंग ऑन द नेक्स्ट वर्ड,
we are here Vespers, then the word is Tipcat. Tipcat means गुली डंडा. बोलिए सर, शायद आपको पता होगा टिपकेट, आप सब खेलते भी होंगे. योर नेक्स्ट वर्ड इज टिकल. टिकल का मीनिंग क्या होता है स्टूडेंट्स? गुदगुदी करना. टिकल, राइट? है ना काम का वर्ड, बहुत लोगों को नहीं पता था. टिकल. योर नेक्स्ट वर्ड इज सिंग ललाबी. बोलिए मेरे साथ एक बार, सिंग ललाबी. सिंग ललाबी मीन्स लोरी सुनाना. ठीक है, शायद आपकी मदर ने आपको जरूर ललाबी सुनाई होगी. नेक्स्ट इज स्टबर्न. क्या वर्ड है? स्टबर्न. स्टबर्न का दूसरा वर्ड आप लिख सकते हो ऑब्स्टिनेट. क्या वर्ड यूज करोगे? ऑब्स्टिनेट. जिद्दी व्यक्ति, रिजिड व्यक्ति, अनबेंडिंग व्यक्ति. जिद्दी आदमी को क्या कहा जाता है? स्टबर्न व्यक्ति. दैट इज अ स्टबर्न पर्सन. योर नेक्स्ट वर्ड इज सोमनाम्बुलिज्म. आप में से कितने लोग ऐसे जो रात को नींद में चलते हैं? कोई भी नहीं चलता. ठीक है, रात को नींद में बोलते कितने लोग हैं? ओके, यस यस. सोमनाम्बुलिज्म मींस नींद में चलना, और नींद में बोलने को कहेंगे सोमनोलोकी. बोलिए मेरे साथ, सोमनोलोकी. और बोलने वाले को क्या कहेंगे? सोमनोलोकिस्ट. तो सोमनोलोकी हो गया नींद में बोलना, और सोमनाम्बुलिज्म क्या हो गया? नींद में चलना. कमिंग टू द नेक्स्ट वर्ड, इंटरेस्टिंग वर्ड, जक्स्टापोज. जक्स्टापोज मींस आमने सामने किसी को रखकर कॉम्पिटिशन में रखना, फिर ये देखना कि इन दोनों में से ज्यादा बढ़िया कौन है. अगर मैं किसी को भी आपकी क्लास में, आपका नाम क्या बच्चे? मुस्कान, और उसकी मदर को कंपीट करवाऊं कि भाई ज्यादा में से ब्यूटीफुल कौन है, तो शायद इनकी मम्मी निकले, राइट? तो सी हियर द वर्ड, इफ आई जक्स्टापोज मुस्कान एज मदर, हर मदर वुड बी मोर ब्यूटीफुल देन जक मुस्कान. एग्री? कमिंग टू द नेक्स्ट वर्ड, दैट इज ड्रिजलिंग. ड्रिजलिंग आप सबने सुनी होगी शायद, बूंदा बूंदी, है ना? इसका ऑपोजिट होता है भारी वर्षा, जिसको हम बोलते हैं रेनिंग कैट्स एंड डॉग्स. बोलिए मेरे सर, रेनिंग कैट्स एंड डॉग्स. योर नेक्स्ट वर्ड इज एमिएबल. Amiable. Amiable. It means what? मिलनसार व्यक्ति. Amiable. इसका दूसरा वर्ड आप लिख सकते हो affable. Affable. Affable वर्ड भी अच्छा है. आप अपनी पर्सनैलिटी में बोल सकते हो, सर आई एम एन एफेबल पर्सन. अच्छा लगेगा आपकी पर्सनैलिटी. कमिंग ऑन द नेक्स्ट वर्ड, hopscotch. Hopscotch का मीनिंग होता है पहलूज. पहले खेलते थे शायद, है ना? पहलूज. दैट इज hopscotch. नेक्स्ट वर्ड इज woo. WWO. क्या वर्ड है woo? It means what? किसी के लिए शादी के लिए प्रस्ताव रखना, प्रपोज करना, किसी को प्रेम दिखाना, क्या कहलाएगा? वो. कमिंग ऑन द नेक्स्ट वर्ड, टाइटन योर बेल. क्या वर्ड है? टाइटन योर बेल. इसका मींस व्हाट? अपने खर्चों पे ध्यान दो, कंट्रोल करो, क्या कहलाता है? टाइटन योर बेल. ये वर्ड्स आपको मिल रहे हैं स्टूडेंट्स. योर नेक्स्ट वर्ड इज ट्रेसपास. क्या वर्ड है? आपने देखा होगा अभी अभी गंगानगर में अतिक्रमण तोड़े गए थे, तो ट्रेसपास ही था वो. अतिक्रमण क्या कहलाता है? ट्रेसपास. और करने वाला ट्रेसपासर. एक वर्ड होता है स्टूडेंट, स्पिंस्टर. बोलिए मेरे साथ, स्पिंस्टर. स्पिंस्टर मींस लिटिल एल्डर अनमैरिड वुमेन. सुष्मिता सेन इज बेस्ट एग्जांपल, आई थिंक. शी इज अनमैरिड बट अबोव 35-40, तो वी कैन कॉल हर अ स्पिंस्टर. बट फॉर यंग गर्ल वी कांट से स्पिंस्टर. मेड मोसेल इज अ नेम फॉर हर. Damsel is a name. You can say her maiden, but you can't say the word spinster to her. हाँ, अगर कोई ब्रह्मचारी हम वर्ड यूज करें तो उसके लिए लगेगा celibacy. बोलिए मेरे साथ, celibacy. ब्रह्मचारी. और अगर कोई ब्रह्मचार रख रहे तो celibate. Right? Your next word is hand-pegged husband. बोल के देखो मेरे साथ, hand-pegged husband. मैंने भी मैरिड लोग पूछे थे, हमारे यहाँ पर मैरिड तो एक ही बच्चा है, तो हम उसमें बोल सकते हैं कि hand-pegged husband means जोरू का गुलाम. Means जोरू का गुलाम इज हैंड पैक हस्बैंड. कमिंग टू द नेक्स्ट वर्ड, स्केलेटन की. चाबी. मगर नाम क्या है? स्केलेटन. मास्टर की को बोलते हैं. शायद आपके घर में कोई तो एक मास्टर की होगी हर काम के लिए, जिसे हम क्या बोलेंगे? स्केलेटन की. कमिंग टू द नेक्स्ट वर्ड, SOS. क्या वर्ड है स्टूडेंट्स? SOS. गुड़िया मेरे साथ बोलो, SOS मीन्स सेव ओवर सोल्जर. क्या वर्ड है? सेव ओवर सोल्जर. ये दवाई तब दी जाती है, यानी कि कोई भी दवाई है, लिखा तब जाता है डॉक्टर के द्वारा, जब ये दवाई इमरजेंसी में ली जाए. आपको डॉक्टर कहते हैं वॉमिटिंग होना, तब ये गोली खाना. कई बार कहते हैं ना, नींद ना आए तो ये गोली खाना, तो डॉक्टर आपकी गोली के आगे SOS लिखता है. कभी चेक करना, इसका मीनिंग होता है सेव ओवर सोल्जर. कभी कभी HS भी लिखता है, इसका मीनिंग होता है रात को लेना. कभी कभी BID लिखता है, दो बार लेना. ऑडी लिखता है, एक लेना. TID लिखना, तीन बार. एग्री करते हो? दीज आर एब्रीविएशंस. कमिंग ऑन योर नेक्स्ट वर्ड,
योर मोस्ट इंपोर्टेंट वर्ड इज स्कैपगोट. क्या वर्ड है? स्कैपगोट. इसका मीनिंग होता है स्टूडेंट बलि का बकरा. क्या वर्ड है? बलि का बकरा. सो यू हैव नाइस वर्ड फॉर ऑल ऑफ यू. नेक्स्ट इज सैबोटेज. अगर मैं थोड़ा सा रिवर्स में चलूं, एक वर्ड रह गया था. सैबोटेज मींस तोड़फोड़, हानि. क्या कहलाती है? सैबोटेज. योर नेक्स्ट वर्ड इज क्विक टेंपर पर्सन. क्विक टेंपर व्यक्ति को क्या कहेंगे हम? शॉर्ट टेंपर पर्सन. योर नेक्स्ट वर्ड दैट इज प्रॉमिसिंग लैंड. क्या कहलाएगा? प्रॉमिसिंग लैंड. किसको कहते हैं? ननिहाल को. आप सबका ननिहाल है, नानी नाना रहते हैं, तो आप उसे क्या बोलेंगे आज के बाद? प्रॉमिसिंग लैंड. इन वर्ड्स को यूज करना. आई प्रॉमिस यू, यू विल बिकम ए स्मार्ट पर्सनालिटी. योर नेक्स्ट वर्ड इज पैरामर. दैट मींस अ लवर, बिलव्ड. नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वर्ड इज पब्लिक फीस्ट. आप सबको भंडारे की दाल बड़ी अच्छी लगती होगी, तो पल्सेस ऑफ पब्लिक फीस्ट इज नोन एज भंडारा. क्या कहेंगे भंडारे को हम? पब्लिक फीस्ट, भंडारा. और दाल को तो हम पता ही पल्सेस कहते हैं. एग्री करते हो स्टूडेंट्स? कमिंग ऑन योर नेक्स्ट वर्ड, वी हैव डन पब्लिक फीस्ट ऑफ कलर. अगर कोई अच्छा नहीं हो रहा ना, कोई बीमार है, तो हम उसको क्या कह सकते हैं? ही इज ऑफ कलर. थोड़ा डल है, थोड़ा वीक है, थोड़ा कमजोर है, थोड़ा बीमार चल रहा है, तो क्या वर्ड यूज करेंगे? ऑफ कलर. कमिंग ऑन योर नेक्स्ट वर्ड ओमेन. एक वर्ड होता है ओ एम ई एन. ओमेन का मीनिंग क्या होता है? शकुन. और इल ओमेन का मीनिंग क्या होता है? अपशकुन. ओमेन और इल ओमेन. इल ओमेन का मीनिंग अपशकुन. कमिंग टू द नेक्स्ट नेक्स्ट इंपोर्टेंट वर्ड, दैट इज ऑस्टेंटेशन. क्या वर्ड है? ऑस्टेंटेशन, आडंबर. क्या वर्ड है? ऑस्टेंटेशन मींस आडंबर. तो वील यूज दिस वर्ड, बहुत यूज हो सकता है आपके लिए. नेक्स्ट इज ऑब्नोक्शियस, हार्मफुल. कॉमन, कहीं भी यूज हो सकता है. अगर हम यूज करें नेक्स्ट टू नथिंग, विच मींस करीब करीब कुछ भी नहीं, योर नेक्स्ट वर्ड न्यूज मॉन्गर. कुछ लोग होते हैं जो ना र्यूमर्स को बड़ा फैलाते हैं. कोई भी बात होगी ना छोटी सी, तो उसको बहुत फैलाएंगे. उन्हें क्या बोलेंगे हम? न्यूज मॉन्गर्स. क्या वर्ड यूज करेंगे? न्यूज मॉन्गर. उनका काम क्या है? अफवाहों को हमेशा फैलाना. कमिंग टू द नेक्स्ट वर्ड नेपोटिज्म. नेपोटिज्म मींस भाई भतीजावाद. इसको लगा दिया नौकरी, उसको लगा दिया, तो दिस इज भाई भतीजावाद. वर्ड क्या है? नेपोटिज्म. नेक्स्ट वर्ड इज मोडस ऑपरेंडी. कार्य प्रणाली को बोलते हैं. आपको हिंदी इसकी पता होनी चाहिए. नेक्स्ट वर्ड इज मेल फैक्टर. एमएलई मेल फैक्टर मींस बुरा करने वाला, क्राइम करने वाला. क्या वर्ड यूज होगा? मेल फैक्टर. योर नेक्स्ट वर्ड इज कायस्क. आपने देखा होगा टेलीफोन वगैरह के छोटे छोटे गुम्बे लगे रहते, गुम्बे लगे रहते हैं, न्यूज़पेपर के लगे रहते हैं बेचने के लिए, है ना, हर टाइप. दीज ऑल आर कायस्क, खोखा पान वगैरह के. क्या कहलाते हैं? कायस्क. नेक्स्ट वर्ड कॉटो. क्या वर्ड है? दंडवत प्रणाम करना. क्या वर्ड यूज होगा? कॉटो. योर नेक्स्ट वर्ड इज हर्क्यूलिन. हर्क्यूलिन इज अ वर्ड विच इज टेकन फ्रॉम हर्क्यूलस, विच मीन्स साहसी, बोल्डनेस, मेहनती. क्या वर्ड है? हर्क्यूलिन. योर नेक्स्ट वर्ड इज हैंकी पैंकी. इट मीन्स हाथ की सफाई. क्या वर्ड है? हैंकी पैंकी. क्या वर्ड है इसका? हाथ की सफाई. योर नेक्स्ट इंपोर्टेंट वर्ड इज हसल बसल. धक्का मुक्की, बस में कई बार हसल बसल हो जाता है. क्या वर्ड है? हसल बसल. नेक्स्ट इंपोर्टेंट वर्ड इज फीदर इन वन्स कैप. अगर हम बोले किसी के उपलब्धि पर उसे अपने आप की उपलब्धि गर्व होना, तो क्या वर्ड यूज करेंगे? फीदर इन वन्स कैप, जिसकी उपलब्धि पर आपको गर्व हो. नेक्स्ट वर्ड इज क्लैरिफाइड बटर. ये शायद आप सब वर्ड यूज करते होंगे. क्लैरिफाइड बटर, घी खाते हो? घी, उसे क्लैरिफाइड बटर कहते हैं. और बटर मिल्क क्या होता है? छाछ होती है. क्या होता है? और खोया क्या होता है? कंडेंस्ड मिल्क. खोया इज कंडेंस्ड मिल्क, छाछ इज बटर मिल्क, एंड घी इज क्लैरिफाइड बटर. योर नेक्स्ट वर्ड इज काउच पोटैटो. जो हर समय सोफे में बैठा रहे, टीवी देखता रहे, उठे ही ना, ओबेसिटी से भर जाए, बहुत मोटा हो जाए, क्या कहलाएगा? काउच पोटैटो. योर लास्ट लास्ट बट नॉट द लिस्ट इज ब्रेड विनर. अपने फादर को, अपने घर में अपने मोस्ट बिगेस्ट अर्नर को ये कह सकते हो, ही इज द ब्रेड विनर ऑफ माई फैमिली, मीन्स ओनली अर्नर ऑफ माई फैमिली. एग्री स्टूडेंट्स? इफ यू गो थ्रू दिस वर्ड्स, आर लास्ट पॉइंट बट नॉट द लिस्ट, दैट इज रिलेटेड टू योर इंपॉर्टेंट एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट इज, इफ यू रियली वॉन्ट अ स्मार्टनेस, दीज सेवन थिंग्स इफ यू अप्लाई, विच आई हैव ऑल्सो टेकन फ्रॉम बाइबल, विच आई हैव ऑल्सो टेकन फ्रॉम सो मेनी इंपॉर्टेंट पर्सन्स, आई विल जस्ट रिपीट इट, यू जस्ट अप्लाई इट. माई फर्स्ट थिंग इज, इफ यू वॉन्ट टू बी एंथुजियास्टिक, एक्ट एंथुजियास्टिकली.
अगर आप सच्ची में एंथुसियास्टिक बनना चाहते हो तो आपको सिर्फ पता क्या करना है, अपने आप को ये मानना है कि मैं एक एंथुसियास्टिक पर्सन हूं और एक्ट करना है कि मैं एक एंथुसियास्टिक पर्सनैलिटी हूं। अगर स्मार्ट पर्सन बनना है तो आपको क्या मानना पड़ेगा अपने आपको, स्मार्ट पर्सनैलिटी। कमिंग टू योर नेक्स्ट पॉइंट, यू आर नॉट डीलिंग विद क्रिएचर्स ऑफ लॉजिक। आप किसको डील नहीं कर रहे, क्रिएचर्स ऑफ लॉजिक को डील नहीं कर रहे, कैलकुलेटर को डील नहीं कर रहे, जीरो दबाओगे तो जीरो जाएगा, नहीं, हर बार चेंज होगा। आज आप किसी व्यक्ति से मिल रहे हो, 10 साल बाद मिलोगे, डिफरेंस वो उसके रिलेशन में आपसे बात करने के तरीके में सब में डिफरेंस आएगा। हमेशा ये बात अपने दिमाग में रखो, आप स्मार्ट स्पीकर रहोगे। योर नेक्स्ट पॉइंट, डोंट क्रिटिसाइज कंडेम एंड कंप्लेन, नेवर एवर क्रिटिसाइज द पीपल, इंस्टेड ऑफ दैट ट्राई टू फाइंड द गुड थिंग इन पर्सन। और गुड थिंग सर्च करने में थोड़ा टाइम लगता है, मगर कंप्लेन करना बहुत आसान है किसी का। योर नेक्स्ट पॉइंट, फोर्थ पॉइंट, द रॉयल रॉड टू अ मैन्स हार्ट इज टू टॉक अबाउट थिंग्स ही ट्रेजर्स मोस्ट। सबसे बढ़िया तरीका क्या है किसी का दिल जीतने के लिए, वो बात करनी जो उसको पसंद हो। रियली वी शुड टॉक व्हाट द पर्सन लाइक्स। योर नेक्स्ट पॉइंट इज फिफ्थ पॉइंट, यू कैन मेक मोर फ्रेंड्स इन 2 मंथ्स बाय बिकमिंग इंटरेस्टेड इन अदर पीपल देन यू कैन इन 2 ईयर्स बाय ट्राइंग टू गेट अदर्स इंटरेस्टेड इन यू। अगर आप ये सोचते हो कि दुनिया को आप इंप्रेस करो तो आपको 2 साल लग जाएंगे दोस्त बनाने में, मगर अगर आप खुद लोगों को इंप्रेस फील करवाओ कि यस आई एम इंप्रेस फॉर विद यू, आप 2 महीने में अच्छे दोस्त बना सकते हो। तो देयर इज अ डिफरेंस। अगर आप ये सोचो हर समय कि नहीं नहीं लोग मुझसे इंप्रेस हो तो बहुत टाइम लगेगा स्टूडेंट्स। तो बेस्ट वे इज गो एंड टेल द क्वालिटी ऑफ अ पर्सन इफ ही और शी रियली डिजर्व्स, फाइंड मी टूज, यू विल बिकम अ गुड कन्वर्सेशनिस्ट। योर लास्ट नोट द लिस्ट पॉइंट 6 and 7 आर द ओनली वे टू द बेस्ट ऑफ योर आर्ग्यूमेंट इज टू अवॉइड इट। सबसे पहले आर्ग्यूमेंट्स आपको अवॉइड करने होंगे। ये 7 टिप्स बहुत अच्छी जगह से लिए गए स्टूडेंट्स। यू मस्ट हैव हर्ड द नेम ऑफ मिस्टर डेल कार्नेगी, एक बहुत अच्छी बुक आती है हाउ टू विन फ्रेंड्स एंड इन्फ्लुएंस पीपल, उन्होंने ये पॉइंट्स बनाए। और लास्ट बट नॉट द लिस्ट इज एम्पैथी। योर पॉइंट इज एम्पैथी। एम्पैथी मैं आपको 1 मिनट में समझाना चाहूंगा। पुटिंग योर फुट इन अनदर शूज, अपने पांव को दूसरे के जूते में डालकर संसार को देखना क्या कहलाता है, एम्पैथी। हमेशा ये मान के चलना चाहिए आपको कि अगर मैं उसकी जगह होता तो बेस्ट क्या रहता। अगर मुझसे लोग पूछते हैं व्हाई वी आर गिविंग सो मेनी गुड रिजल्ट्स, आई ऑलवेज से कि मैं हमेशा ये देखता हूं कि मेरे पास जो आ गया है उसके बाद में मैं ये देखता हूं सिर्फ कि अगर मैं उसकी जगह होता तो मैं क्या एक्सपेक्ट करूंगा इस आदमी से। अंडरस्टूड? तो स्टूडेंट्स यू कैन अप्लाई ऑल दिस थिंग्स एंड आई होप इफ दोस माय यूट्यूब व्यूअर्स आल्सो विल एंजॉय दिस लेक्चर एंड दे विल लर्न सो मेनी ब्यूटीफुल थिंग्स फ्रॉम दिस। थैंक यू वेरी मच।